हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा न्यू पपी के डाइट प्लान से। जिन भी भाइयों ने अभी अभी नया पपी ख़रीदा है, अभी अभी घर में लेकर के आए, उन्हें नहीं पता डॉग को खाने में अब देना क्या है, पपी को खाने में देना क्या है। तो आज वही सब मैं बताऊंगा कि जब भी आप नया पपी परचेज़ करके घर में लाते हो तो आपको क्या क्या उसे खाने में देना चाहिए। क्योंकि कुछ भाई नहीं जानते, वो जल्दीबाजी में कुछ ऐसी चीज़ दे देते हैं जिससे कि उनका पपी बीमार हो जाता है, लूज मोशन हो जाती है, वॉमिटिंग वगैरह करने लगता है। ठीक है, तो दोस्तों आज पूरी वीडियो इसी टॉपिक पर रहेगी। जब भी हम नया पपी खरीदें तो उसको खाने में क्या दें, क्योंकि बहुत से भाई खरीदते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो सबसे पहली बात तो यहीं पर आती है, बहुत से भाई पपी तो खरीदते लेकिन जब वो घर में लेकर के आ जाते हैं उन्हें नहीं पता होता कि हमें पपी को देना क्या क्या है। वो कुछ ऐसी चीज़ें दे देते हैं जिनसे कि उनके पपी की तबीयत ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो एक बेसिक सी बात कर लें, तो जो पपी की एज होती है 6 महीने तक, 6 महीने तक हम उसको जैसा बना देंगे, जितना हेल्थी बना देंगे, आगे चलकर वो उतना ही अच्छा रहेगा। क्योंकि दोस्तों ये है इसका ग्रोइंग पीरियड। 6 महीने तक पपी बहुत फास्टली ग्रो होता है, आप कुछ भी दोगे बहुत जल्दी उसके शरीर में, बॉडी में लग जाता है। ठीक है, तो जितना हो सके आप इस 6 महीने में मेहनत कर लीजिएगा। उतनी अच्छी डाइट अगर हो सके, कहीं बजट बना के 6 महीने के अंदर उतनी जितनी हो सके उतनी अच्छी डाइट दीजिए अपने पपी को, ताकि आगे चल के आपका जो पपी है बहुत अच्छी क्वालिटी का निकले, हैवी बोन निकले। अगर आपने इन 6 महीने में ही अपने पपी को प्रॉपर डाइट नहीं दी तो दोस्तों आगे चल के आपके पपी की क्वालिटी भी डाउन होगी और उस हिसाब से उसका बॉडी स्ट्रक्चर भी नहीं बन पाएगा जैसा कि आप सोच रहे हो। ठीक है, पहली बात तो आपको यहाँ तक समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों जब भी आप पपी को लेकर के आते हो सबसे पहले हमें देना क्या नहीं है जिससे कि हमारा पपी बीमार हो जाता है। देखो वैसे तो दूध बहुत बढ़िया चीज़ है, डॉग को दे सकते हो, लेकिन दोस्तों पपी को दूध नहीं देना चाहिए। आपको क्लियर बता दूं पपी को दूध क्यों नहीं देना चाहिए। दोस्तों पपी जो है दूध को डाइजेस्ट नहीं कर पाता, उसको वॉमिटिंग होने लगी, क्योंकि वो अभी अभी मदर फीड से माँ के दूध छोड़ करके आया। तो आप एकदम बाहर का दूध दोगे तो दोस्तों उसको नहीं पचेगा, उसको वॉमिटिंग कर देगा या फिर लूज मोशन हो जाएंगे। अगर आप फिर भी नहीं मान रहे, अगर आप दूध देना ही चाहते हो तो दोस्तों जितना दूध ले रहे हो उतना उसमें पानी डालिए ताकि वो आराम से डाइजेस्ट कर ले। बस पपी को दूध इसलिए मना किया जाता है कि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता। ठीक है, और दोस्तों उसको हो सके, अब पपी की एज के ऊपर डिपेंड करता है आपने कितनी एज का पपी लिया है। अगर आपने 35-40 दिन का पपी लिया है तो आप जाइए स्टोर से, किसी भी पेट शॉप से ले लीजिए या फिर स्टोर से, मेडिकल स्टोर से पपी का सेरेलैक आता है। अगर पपी का नहीं मिल पा रहा तो दोस्तों आप अपने पपी को भूखा तो नहीं रखोगे, आप स्टोर से जाके वीट का पपी सॉरी बच्चे का, हमारे ह्यूमन बच्चे का सेरेलैक भी ले सकते हो, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। और दोस्तों वो आपको जब तक यूज़ करना है जब तक आपके पपी का पेट भरा रहता है उस चीज़ से। कैसे, अब मान लीजिए आपने पपी को सेरेलैक दे दिया, ठीक है, वो आराम से डाइजेस्ट हो रहा है, उसको बार बार भूख नहीं लग रही। ठीक है, अब क्योंकि देखो जैसे जैसे पपी बड़ा होगा उसका बॉडी स्ट्रक्चर बड़ा होगा, उसको उतने खाने की नीड होगी। अब ये नहीं आप 6 महीने तक उसको सेरेलैक ही दे रहे हो तो दोस्तों वो तो फिर 5-5 6-6 डब्बे एक दिन में खा जाया करेगा, क्योंकि यार अब वो बड़ा हो चुका है। अब छोटा बच्चा एक रोटी खाता है, बड़ा उससे बड़ा दो, उससे बड़ा तीन। तो ऐसे ही हमें सेरेलैक एक लिमिट तक रखना है, जब तक वो सेरेलैक आराम से पचा रहा है, जब तक उसको ज़्यादा भूख नहीं लग रही। जैसा ही आपको लग रहा है आपका पपी अब ज़्यादा भूखा रहने लगा है तो उसको किसी अच्छे स्टार्टर पर शिफ्ट कर दीजिए। आप 2 महीने तक या फिर 50 दिन ऐसे कुछ सेरेलैक दे सकते हो, इसके बाद आप स्टार्टर प्लीज़ ट्राई कीजिए। दोस्तों फीड से बढ़िया आप स्टार्टर लीजिए, स्टार्टर में बहुत अच्छी क्वांटिटी होती है प्रोटीन की, जो कि आपके पपी को बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है इन 6 महीने के अंदर। ठीक है, तो दोस्तों आप किसी भी कंपनी का स्टार्टर ले सकते हो, बहुत सारी कंपनी है, किसी एक कंपनी को सजेस्ट नहीं कर रहा मैं। रॉयल कैनाइन स्टार्टर बनाती है, पेडिग्री स्टार्टर बनाती है, ड्रूस कंपनी भी स्टार्टर बनाती है, स्मार्ट हर्ट, बहुत सारी ऐसी कंपनियां जो स्टार्टर बनाती हैं। आप किसी भी कंपनी का एक स्टार्टर ले लीजिए और अपने पपी को दीजिए, क्योंकि स्टार्टर बहुत बेहतरीन है। 6 महीने के अंदर अगर अगर आप अपने पपी को देते हो तो बहुत जल्दी वेट गेन होगा, बहुत फास्टली वेट गेन होगा। तो ये तो रही स्टार्टर की बात दोस्तों। और आपको रोटी भी नहीं देनी, रोटी यार वो हार्ड फूड है, वो हार्ड फूड है, वो इतनी जल्दी डाइजेस्ट नहीं हो पाती। तो नॉर्मल सी बात है, पपी एक तो बहुत ही मुश्किल से खाएगा, वो खाता भी नहीं है, बहुत ही कम पपी होते हैं जो रोटी खाते हैं बचपन से। ठीक है, और दोस्तों अगर खा भी लेगा तो पोटी ज़्यादा करेगा, वॉमिटिंग कई बार कर देगा। तो दोस्तों रोटी ना दीजिए, अभी थोड़ा सा बजट बना लीजिए, क्योंकि वो पपी है, अभी ज़्यादा खाना खाएगा भी नहीं। दिन में 3-4 बार फीडिंग कराना, थोड़ी थोड़ी, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी। ठीक है, स्टार्टर ले लीजिए आप,
ठीक है। दूध की जगह आप उसको कर्ड दे सकते हो, छाछ दे सकते हो, किसी भी फीड में मिला के, किसी भी चीज़ में। अगर आप देना चाहते हो तो चावल, अगर होममेड डॉग, अगर आप होममेड में जाना चाहते हो, जैसे आपके पास इतना बजट नहीं है, तो फिर आप चावल भी दे सकते हो उसको, दलिया वगैरह भी दे सकते हो, ठीक है। और दोस्तों, अगर आप स्टार्टर वगैरह हो गया, आपका सेरेलैक भी हो गया, ठीक है, आप 6 महीने तक उसको कैल्शियम भी जरूर ऐड कीजिए उसके खाने में। मैंने आपको बताया 6 महीने तक आप अपने पपी को जैसा बना लोगे वो उतना अच्छा बन जाएगा, जैसा कि आप फोटो वीडियो में देखते हो उतना वैसा आपका डॉग बन भी जाएगा, अगर क्वालिटी सही होगी। तो दोस्तों, जितना हो सके कोशिश कीजिए 6 महीने तक अपना टाइट बजट रखिए। 6 महीने के बाद बेशक से आप लो करते जाते हो, कोई दिक्कत नहीं होती। पहले शुरू में नींव अच्छी होगी तो बिल्डिंग भी अच्छी बनती है। और डिवॉर्मिंग जरूर करवा लेना। तो दोस्तों, हमें रोटी नहीं देनी, दूध नहीं देनी, बाकी सब्जी वगैरह भी कोई कुछ नहीं देना आपको, ठीक है। बाकी आप दे सकते हो दलिया, चावल, कोई भी सेरेलैक, आप स्टार्टर, और अगर आप स्टार्टर नहीं अफोर्ड कर पा रहे, कोई भी पेट फूड, डॉग फूड दे सकते हो कोई भी कंपनी का, ठीक है। और कैल्शियम भी जरूर ऐड करना। तो दोस्तों, ये तो था आपका पूरा डाइट प्लान कि कैसे एक पपी को क्या क्या देना चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना इस वीडियो को, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, और शेयर जरूर कर देना इस वीडियो को, ताकि सभी भाई इस बात को जान सकें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल।